हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मेडिसिन एडवाइस हिंदी। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बताऊंगा जीडेक्स कॉफ सिरप के बारे में, जो ड्राई कॉफ के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। इसका मैन्युफैक्चरिंग, प्राइस, कंपोजिशन, डोज, साइड इफ़ेक्ट, ये सारी बातें इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, एंड तक वीडियो के साथ बने रहिए। इसका मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो वाकहट लिमिटेड, और इसका प्राइस की बात करें तो 108 रुपये 80 पैसे का है। 100 ml का प्लास्टिक बोतल में पैकिंग, और ये सभी मेडिकल शॉप पे अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इसका कंपोजिशन के बारे में। कंपोजिशन की बात करें तो पार 5 ml डेक्सोमेथ्रोपिन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg, क्लोरोफेरिमाइन मिलेट 2 mg। तो इसमें दो ही कंपोजिशन है। तो फ्रेंड्स, ये किस तरह की खांसी में आप ले सकते हो, खास करके सूखा खांसी में बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। जैसे गले में खराश, बलगम ना निकलना, लंबे समय तक खांसी रहना, खांसते खांसते आँख लाल हो जाना, इस तरह की खांसी में आप ले सकते हो। अगर आप बहुत सारी कॉफ सिरप ट्राई किए हो फिर भी अगर आपका खांसी ठीक नहीं हुआ है तो ये सिरप ले सकते हो। 100% आपका खांसी ठीक होगा। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा कॉफ सिरप है। इसका डोज का बात करें तो आप 10 ml करके दिन में 3 बार ले सकते हो, सुबह, दोपहर को और शाम को 3 बार ले सकते हो। और सिरप पीने के बाद बिल्कुल ही पानी ना पिए, क्योंकि पानी पीने से रिज़ल्ट थोड़ा कम मिलेगा, और पानी नहीं पिएगा तो रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा मिलेगा। और बच्चों की बात करें तो 5 साल से 7-8 साल के अंदर 5 ml करके दिन में 3 बार दे सकते हो। और इसका साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो साइड इफ़ेक्ट उतना कुछ दिखाई नहीं देता। फिर कुछ भी इस तरह की साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे थोड़ा नींद ज़्यादा आना और एलर्जी वगैरह हो तो उसमें थोड़ा दिक्कत हो सकता है, लेकिन ऐसा दिखाई नहीं देता है। ये तो बहुत ही अच्छा सिरप है। तो फ्रेंड्स, आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को दबाइए, ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। तो फ्रेंड्स, वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। थैंक यू वॉचिंग।